नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, कसं काय, वॉडकम, वेलकम बैक टू आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल के नोटिफिकेशन को ऑल कीजिए, क्योंकि हमारी सबसे पहले आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही पहुँचते रहे। आपने हमारे चैनल पर आपको नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो जैसे कि लेटेस्ट जॉब वैकेंसी, काउंसलिंग प्रोसेस, फॉर्म फिलिंग प्रोसेस, एडमिट कार्ड, रिजल्ट डेट, सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। और आपको जॉब वैकेंसी और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो अलग से ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी प्लेलिस्ट में हमने अलग से कॉलम बनाई है। आपको सिर्फ प्लेलिस्ट में क्लिक करना है और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो, टॉप कॉलेजेस, काउंसलिंग प्रोसेस, लेटेस्ट जॉब वैकेंसी वीडियो आप देख सकते हो डायरेक्ट। ठीक है, हम हमारे चैनल पर नई नई जॉब वैकेंसी डालते रहते हैं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए और देखते रहिए आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। थैंक यू। आज की जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे, एसएससी एमटीएस रिजल्ट 2024 टायर 1 टुडे, हाउ टू डाउनलोड, सारी इन्फॉर्मेशन के डिटेल में देखिए। चलिए शुरू करते हैं। द स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इज लाइकली टू अनाउंस द एसएससी एमटीएस रिजल्ट 2024 टायर 1 टुडे, February 28, 2022. एसएससी एमटीएस 2020 result will be released on the official website. Only was held exam was held on October 5 to November 2, 2021. The candidate who had appeared for the SSC MTS 2020 exam will able to check the result from the PDF. SSC MTS 2020 PDF contain the roll number. All qualified candidate can go through the step mentioned below how to check the result. ठीक है, अगर हम बात करें रिजल्ट SSC MTS 2020 result February 28, how to check the result, go to the official website, the search and click on the result tab. After that click on the link to check the SSC MTS result 2021 for a tier 1 on the web page. A PDF file open and check your name and roll number in a file by pressing the Ctrl plus F. Candidate who qualify in tier 1 will have to now appear for the SSC MTS paper 2 exam. As per the exam pattern, SSC MTS paper 2 exam is a descriptive type. Qualified candidate in paper 2 will be invited for document verification, after which allotted letter will be provided to them. SSC conduct the multitasking staff exam for the requirement of candidate in the various ministry department office of the government of India. The pay band that the candidate get MTS PB 150 plus grade pay rupees 300. SSC MTS is a general central service group C non-gated non-ministerial post. ठीक है, सर लीडरशिप पे पाने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।